Hello students, how are you? I hope that you will be fine. I am Aditya Vikram Rai from LPM Public School, and this school is situated in Gola Bazar. On last day, we have learned many topics. In chapter 3, we have learned subtraction. In this topic, we have learned regrouping 110 to 10 ones. Subtraction with regrouping, using subtraction to compare, checking subtraction with addition story sums, addition and subtraction fact. And after that we have learned understanding multiplication. In this topic we have learned multiplying by 2, doubles, multiplying by 5, multiplying by 10, multiplying by 0, multiplying by 1 and story sums. And after that we have learned numbers up to 999, and in this topic we have learned forming numbers up to 999, place value, expanded form of numbers and comparing numbers. And after that we have learned chapter 6, that was addition and subtraction of bigger number. And in this chapter we have learned addition, adding 2-digit number, adding 3-digit numbers and subtracting bigger numbers. And after that story sums, and now we are revising, and in the series of revising we are on chapter 1st. And in chapter 1st we have learned numbers up to 200, reading numbers, place value, expanded form of numbers, comparing numbers, ordering numbers, even numbers, odd numbers and ordinal numbers. Okay, now that is your topic of even numbers and odd numbers. You know that there are some leaves you can see here, that in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, there are different types of leaves. And in first picture there are 1 leaf, in second picture there are 2 leaves, in third picture there are 3 leaves, in fourth picture there are 4 leaves, and in fifth picture there are 5th leaf, as like so on. So you have to all the leaves are in pairs, that means which number are in pair, as like second is in pair, fourth is in pair, sixth is in pair. So 2, 4, 6, 8 and 10, all the leaves are in pair. The numbers 2, 4, 6, 8 and 10 are in pairs. So these are even numbers. In other words, you can say that 2, 4, 6, 8, 10 are even numbers, and all the leaves that are not in pairs, that are 1, 3, 5, 7, 9, these are odd numbers. So you can say in other words that 1, 3, 5, 7, 9 are odd numbers. So now come on exercise 1.5. You can see here that in exercise 1.5 you have to match the socks. The socks, that is, you have to match it. You can see here that there are many socks, and all the socks are in different in colors and size. Okay, so you have to match the socks with correct pair. First socks from B, second socks from A, third socks from A, and fourth socks from C. And there is one remaining socks, that is D is the remaining socks. So how many pairs of socks could you find? You have find 4 pairs of socks, and circle the sock that does not have a pair. And you know that the D is not paired, so you have to circle it. Now circle the object to make pairs. Circle the object, you have to circle the object to make pair, that means which number are in pair. You can see here, then write E for even and O for odd. In first picture you can make pair of 2 2 2, that is even because it paired in groups of 2. When you will pair it, jab aap iska pair banayenge to 2 2 ka pair banayenge to ye 2 2 ka pair ban jayega. Theek hai, to ye kya hai, even number hai. और सेकेंड वाले में 4 बीज हैं, आप 2 2 का पेयर बनाएंगे तो यहाँ पे 2 पेयर्स होंगे, इसलिए ये भी क्या है, आपका इवन नंबर है. ठीक है, थर्ड वाले में
यहाँ पे 5 अम्ब्रेलाज हैं बेटा, जब आप यहाँ पे पेयर बनाओगे तो 2 अम्ब्रेला का बनाओगे तो 2 निकल जाएगा, फिर 2 अम्ब्रेला, और फिर से एक अम्ब्रेला यहाँ पे रिमेन रहेगा। एक अम्ब्रेला का पेयर आप नहीं बना सकते, 1 अम्ब्रेला का पेयर नहीं बना सकते, तो यहाँ पे ये क्या होगा, ऑड होगा। दैट मीन्स जिसका पेयर बन जा रहा है वो इवन है, एंड जिसका पेयर नहीं बन रहा है वो ऑड है। फोर्थ वाले में बलून्स हैं, जब आप पेयर बनाएंगे तो 2 2 2 2 यानी कि पेयर बनाएंगे तो 3 ग्रुप्स बन जाएंगे, 3 पेयर्स बन जाएंगे एंड 1 इज रिमेनिंग। फोर्थ वाले में एक बैलून बच जाएगा, रिमेन रहेगा, तो ये क्या है, ऑड है, ठीक है। फिफ्थ वाले में ऑरेंजेस हैं, तो आप जब पेयर बनाएंगे इनका तो ये पेयर्ड हो जाएंगे, 4 पेयर में होंगे, ठीक है। तो ये क्या है, आपके इवन नंबर है। सिक्स वाले में जब आप पेयर्ड करेंगे इसको तो इसमें भी 1 गवावा बच जाएगा, सो ये भी आपका क्या है, ऑड है, ठीक है। फर्स्ट वाला ई, सेकेंड वाला भी ई, थर्ड वाला ओ, फोर्थ वाला ओ, फिफ्थ वाला ए एंड सिक्स्थ वाला ओ, ओके। नाउ यू हैव टू ज्वाइन इवन द इवन नंबर ऑफ फ्लावर्स। यू कैन सी हियर दैट इन फर्स्ट पिक्चर देयर आर 2 फ्लावर्स, दैट इज इवन, सो यू हैव टू मैच फ्रॉम इवन। एंड विच पिक्चर द फ्लावर आर इन पेयर, दैट इज 2 4 6, दैट यू हैव टू मैच फ्रॉम इवन। एंड दैट आर नॉट इन पेयर ऑफ 2 4 6, दैट यू हैव टू नॉट मैच। जो पेयर बनाएंगे यानी कि फर्स्ट वाला आपका सेकेंड 2 फ्लावर्स है जो आपका पेयर बनाएगा, इसलिए आप उसको क्या करेंगे, इवन से मैच करेंगे। और जिसमें 4 फ्लावर्स हैं वो भी पेयर बनाएगा, इसलिए आप भी उसको इवन से मैच करेंगे। और जिसमें 6 फ्लावर हैं वो भी 2 2 का 3 पेयर बनाएगा, इसलिए उसको भी आप इवन से मैच करेंगे। और बाकी जो रिमेनिंग है उसको आप लेफ्ट कर देंगे, छोड़ देंगे। ऑर्डिनल नंबर्स, वन डे एनिमल रैन अ रेस। वन डे, एक दिन, द एनिमल रैन अ रेस यानी कि सारे जानवरों में एक रेस होती है, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो लेपर्ड है वो फर्स्ट पे है, लॉयन सेकेंड पे है, जेब्रा थर्ड पे है, एलिफेंट फोर्थ पे है, और बियर फिफ्थ पे है, और टर्टल 6th पे है। तो यू कैन सी हियर दैट दीज आर ऑर्डिनल नंबर। ये क्या है बेटा, ऑर्डिनल नंबर है। आप ऑर्डिनल नंबर के बारे में पहले से भी जानते हो, यानी कि जो हमारे फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवन्थ, एट, नाइन, टेंथ होते हैं, ये हमारे क्या होते हैं, ऑर्डिनल नंबर होते हैं। तो आप ऑर्डिनल नंबर के बारे में पहले से भी बहुत कुछ जानते हो। तो यहाँ पे जो लेपर्ड है वो क्या है, फर्स्ट है, और जो लायन है वो सेकेंड है, जेब्रा थर्ड है, एलिफेंट फोर्थ है, बियर फिफ्थ है, और टर्टल 6th है। तो यहाँ पे ये क्या फॉर्म कर रहा है, ये ऑर्डिनल नंबर फॉर्म कर रहा है बेटा, ठीक है। फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड टेल्स अस द पोजिशन ऑफ सम एनिमल्स, यानी कि जो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड है वो हमें क्या बता रहा है, उन एनिमल्स के पोजीशन बता रहा है कि वो कौन से प्लेस पे हैं, फर्स्ट पे हैं, सेकेंड पे हैं कि थर्ड पे हैं। वो हमें उस एनिमल का पोजीशन बता रहा है कि वो एनिमल किस पोजीशन पे है। दिस आर कॉल्ड ऑर्डिनल नंबर्स, और इन नंबर्स को ऑर्डिनल नंबर्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है, ऑर्डिनल नंबर्स कहा जाता है, ठीक है ना। तो आइए कुछ इंटरेस्टिंग करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक वर्ड आपको दिख रहा है, ठीक है। फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड टेल्स द पोजीशन ऑफ द एनिमल्स। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड जो होते हैं वो हमें एनिमल्स का पोजीशन बता रहा है। दिस आर कॉल्ड ऑर्डिनल नंबर्स, और इन नंबर्स को ऑर्डिनल नंबर्स कहते हैं। रीड अ वर्ड अलाउड, इस वर्ड को आपको तेजी से पढ़ना है। FRIENDSHIP, FRIENDSHIP, ये आपका फ्रेंडशिप वर्ड है, ठीक है। फ्रेंडशिप में टोटल 10 लेटर्स है। FRIENDSHIP, फ्रेंडशिप में टोटल 10 लेटर्स है, इसलिए एफ आपका फर्स्ट पे, आर सेकेंड पे, आई थर्ड पे, ई फोर्थ पे, एन फिफ्थ पे, डी सिक्स पे, एच सेवन्थ पे, एच एट पे, और आई नाइन्थ पे, और पी टेंथ पे। तो आपको उसके बाद नीचे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। द फर्स्ट लेटर इज, फर्स्ट लेटर आपको पता है कि फर्स्ट लेटर एफ है। द सेकेंड लेटर इज, आपको पता है कि सेकेंड लेटर आर है। द थर्ड लेटर इज, थर्ड लेटर आपको पता है कि आई है। द फोर्थ लेटर इज, फोर्थ लेटर ई है। द फिफ्थ लेटर इज, फिफ्थ लेटर एन है। सिक्स्थ लेटर इज, सिक्स्थ लेटर डी है। सेवन्थ लेटर इज, सेवन्थ लेटर एस है। एंड एट्थ लेटर इज, एट्थ लेटर एच है। एंड नाइन्थ लेटर इज आई है। और टेंथ लेटर पी है, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें फिल करना है, और उसके बाद कुछ हॉट क्वेश्चन है नीचे।
I am a even number between 1 and 10. I am a even number. Even number, then it can be even number है, तो यहाँ पे आपका जो number है वो 2, 4, 6, 8, 10 हो सकता है. इस type का कोई number हो सकता है. अब उसके बाद क्या कह रहा है, I am less than 4, मैं 4 से smaller हूँ, less हूँ. और I am, मैं कौन हूँ, तो 4 से जो smaller number होता है, 4 से less number होता है, even number, वो 2 होता है, ठीक है. तो यहाँ पे क्या है, 2 होगा, क्योंकि कह रहा है I am even number between 1 and 10. तो 1 and 10 के बीच में जो even number है वो होंगे 2, 4, 6, 8. ये 4 number है, 1 से लेके 10 के बीच में 4 even numbers होंगे. और कह रहा है I am less than 4, मैं 4 से less than हूँ. तो 4 से less than कौन सा और even number होता है, आप जानते हैं बेटा 2 होता है, इसलिए यहाँ पे 2 होगा. सेकेंड क्वेश्चन है, I am an odd number between 1 and 10. मैं 1 और 10 के बीच का odd number हूँ. तो 1 और 10 के बीच के जो odd numbers होते हैं वो क्या होते हैं, 3, 5, 7, 9 होते हैं, ठीक है. एंड कह रहा है I am greater than 5 but less than 9. मैं 5 से greater हूँ लेकिन 9 से smaller हूँ. तो 5 के बाद 7 आता है, 7 के बाद 9 आता है odd numbers में. तो 7 जो है वो क्या है, 5 से smaller है और 9 से, सॉरी 5 से greater है और 9 से smaller है, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, 7 होगा, ठीक है. थैंक यू. यू हैव टू डू एक्सरसाइज 1.5 इन योर CW कॉपी एंड आई विल टेल यू एक्सरसाइज 1.6 ऑन 1 डेज लेटर. थैंक यू.